नमस्कार दोस्तों, मैं अभिषेक गुप्ता ईसानगर लखीमपुर खीरी स्टेट उत्तर प्रदेश के एक छोटे से गांव का रहने वाला हूं। मैं एलर्जी से बहुत परेशान था। लगभग 15 साल हुए जा रहे हैं। 15 साल से मैं बहुत परेशान था। फिर फेसबुक चलाते हुए एक दिन मैंने आस्था केसरी के बारे में एक पोस्ट देखी। फिर उस पर विश्वास करके हमने आस्था केसरी मंगवाई। ये आस्था केसरी है, ये मंगवाई और इसका आज 10 दिन से सेवन कर रहा हूँ। इतना रिलीफ कभी नहीं मिला जितना इस दवाई से मिल रहा है। बगैर दवा खाए मैं 2 दिन भी नहीं रह सकता था और आज 10 दिन हो गए मैंने दवाई नहीं छुई है। और कल लखनऊ भी गया था तो कल की खुराक छूट गई है मेरी, लेकिन कोई दिक्कत नहीं हुई है। ये बहुत ही अच्छी चीज़ है भैया, आप भी मंगवाइए। और मैंने अपने दोस्तों को भी बताया, रिश्तेदारों को भी बताया, वो सभी लोग मंगवा रहे हैं इसको। वो उन्होंने हमसे भी कहा कि हमारा भी ऑर्डर आप कर दीजिए तो ये हमारे पास पहुंच जाए। बहुत बहुत धन्यवाद आस्था केसरी की पूरी टीम को ये दवाई हम तक पहुंचाने के